चैनल सब्सक्राइब करें बच्चों। बुद्धिमान छोटी चिड़िया। एक बार की बात है, एक बड़े जंगल में एक छोटी चिड़िया रहती थी जिसका नाम चिकी था। हर दिन वह आसमान में उड़कर खाने की तलाश करती थी। एक दिन बहुत गर्मी का मौसम आया। जंगल में न पानी था न दाना। सभी बड़ी चिड़ियां दुखी होकर रोने लगीं। अब हम क्या करें? लेकिन चिक्की ने हार नहीं मानी। वह उड़ती रही, खोजती रही। आखिरकार उसे एक किसान की झोपड़ी के पास कुछ चावल के दाने मिले। उसने दाने उठाए और उन्हें बाकी भूखी चिड़ियों में बांट दिया। बड़ी चिड़ियां हैरान हो गईं और बोली, तुमने खाना कैसे ढूंढ लिया? चिकी मुस्कुराई और बोली, अगर हम शिकायत छोड़कर कोशिश करें तो रास्ता खुद मिल जाता है। कहानी की सीख, हार मत मानो। मेहनत और उम्मीद से हर मुश्किल आसान हो जाती है। चैनल सब्सक्राइब करें बच्चों, इसी और मजेदार वीडियो देखने के लिए।